आज का मेरा ये रेसिपी है लहसुन का सब्जी। लहसुन को छील के सिलोड़ा में इस तरह से एक एक करके क्रश कर देंगे या इसको तोड़ देंगे। लहसुन का सब्जी सर्दी खांसी के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। लहसुन को कुचने के बाद इस तरह से दिखेगा। कढ़ाई में अब तेल डाल देते हैं और तेल गरम होने देते हैं। उसमें एक चुटकी जीरा डाल देंगे और जब जीरा चटकने लगेगा उसमें लहसुन हम कुच के रखे थे उसको डाल के उसको फ्राई करेंगे। लहसुन ब्राउन होने तक, थोड़ा सा कलर चेंज होने तक उसको फ्राई करेंगे। अब सब्जी का मसाला तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैं ये 2 चम्मच सरसों ली हूँ और 1 छोटी चम्मच जीरा, 4-5 गोलकी और 1 हरी मिर्च ली। अब इसको पीस लेंगे। पीसने के बाद इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी भी ऐड कर। लहसुन बहुत अच्छे तरह से फ्राई हो चुका है। अब लहसुन को निकालेंगे नहीं, इसी कढ़ाई में लहसुन को थोड़ा सा ही साइड कर देंगे और जो तेल दिख रहा है उसी तेल में मसाला जो पिसे हुए थे, सरसों का मसाला जो पिसे हुए थे उसी तेल में डाल के इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। मसाला अच्छी तरह से फ्राई हो रहा है और अभी देखिए इसमें आधी छोटी चम्मच नमक भी डाल देंगे। इस तरह से अच्छे तरह से सारा को फिर से मिला के फ्राई करेंगे। इस तरह से इसको फ्राई करते रहेंगे। देखिए कलर भी चेंज हो रहा है, देखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है। अब उसमें आधा कप पानी डाल के इसको ढक के 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे। लहसुन का सब्जी बन गया है। देखिए उसका कलर कितना सुंदर है। इसको आप सर्दी में हो या बरसात के दिन में एक एक चम्मच भी चावल के साथ खाएंगे तो शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद है। पहले सब्जी बनाइए, फिर मेरे को सब्सक्राइब करके कमेंट कीजिए।